वेलकम गाइस, कैसे हैं? आशा है अच्छी होंगे। साथियों, आज हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं बिल्कुल ही बजट के अंदर, बिल्कुल चीप प्राइस पीसी, मात्र 7,999 रुपये में, जो कि हम बिल्ड कर रहे हैं इंटेल कोर i5 के साथ। तो ऐसे कौन कौन से पार्ट हमने इसमें यूज किए मैं सारा आपको बताता हूँ और इनके प्राइस के समेत बताता हूँ। सबसे पहले चलते हैं हम मदरबोर्ड के ऊपर। मदरबोर्ड हम यूज कर रहे हैं जियोनिक्स का H81 LGA 1155 सॉकेट, M.2 स्लॉट आपको NVMe का इसमें देखने को मिलेगा और साथ में इसमें आपको VGA और HDMI दोनों पोर्ट यहाँ पे मिलेंगे। इसका प्राइस मार्केट में आप देखोगे 1800 से 2000 रुपये तक का मिलेगा। हमारी वेबसाइट पे आते हैं तो आपको ये मात्र 1800 से 1900 रुपये तक मिल जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं प्रोसेसर की। प्रोसेसर हम यूज़ कर रहे हैं इंटेल का कोर i5। इसमें आपको 4 कोर 4 थ्रेड मिलेंगे और इसकी क्लॉक स्पीड अप टू 3.7 गीगाहर्ट्ज़ में। तो यानी कि हम कह सकते हैं कि इसके अंदर आप फ्री फायर, पबजी जैसे गेम भी आसानी से खेल सकते हैं। आप ऑफिशियल वर्क कर सकते हैं, स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट का काम कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप एक यूट्यूबर हैं तो आप इसके अंदर अपने यूट्यूब के वीडियो भी अच्छी प्रकार से एडिट कर सकते हैं। प्रीमियर प्रो इसमें अच्छे से सपोर्ट नहीं करेगा, वो स्पीड, वो परफॉर्मेंस प्रीमियर प्रो की नहीं मिल पाएगी, लेकिन कोई भी उससे कम वीडियो एडिटर इसमें सारे अच्छी परफॉर्मेंस देने वाले हैं। क्योंकि रैम हम इसमें यूज़ कर रहे हैं हाईनेक्स की 8 GB रैम। एक ही स्टिक काफ़ी है क्योंकि हम बजट पीसी बना रहे हैं, गेमिंग और वीडियो एडिटिंग पीसी भी साथ में हम इसके साथ इसको बना रहे हैं, तो ज़्यादा ऊपर बजट पे हम नहीं जाएंगे। फ़ैन आप कोई भी ले सकते हैं, मैंने जेवलिन का यूज़ किया है फ़ैन, ये भी आपको मार्केट में 150 से 200 रुपये तक का मिल जाएगा। रैम की बात करूँ, रैम 750 से 800 रुपये 8 GB की एक स्टिक, सिंगल स्टिक परचेज करेंगे, या फिर आप 4 GB की 2 स्टिक भी यूज़ कर सकते हैं। प्रोसेसर का रेट मैंने आपको नहीं बताया। प्रोसेसर भी आपको लगभग 1700 से 1800 या 1900 तक मैक्सिमम आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो मैं जो रेट बता रहा हूँ कैलकुलेट करते जाना, आपका पीसी कितने में पड़ता है वो कंफर्म करते हैं। पावर सप्लाई मैंने जेब्रोनिक्स की यूज़ करी है, जैब 450 वाट ब्लैक गोल्ड। इसका प्राइस भी मैक्सिमम 800 रुपये, 700 से 800 के बीच आपको मिलेगी। अब चलते कैबिनेट के ऊपर। कैबिनेट है जेब्रोनिक्स की इन्वेडर वाइट। ब्लैक और वाइट में सिर्फ 200 रुपये का फ़र्क होता है, हमने लास्ट वीडियो में जिक्र किया था। इसमें आपको फ्रंट में वही 3 फैन मिलते हैं 120 mm के, एक आपको यहाँ पे रियर फैन मिलेगा, वो भी RGB फैन होगा। इस कैबिनेट का प्राइस 3500 रुपये हमारी वेबसाइट के ऊपर मिलता है आपको। आप ऑनलाइन यदि सस्ता मिले इससे या ऑफलाइन इससे सस्ता मिले तो आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। तो इस कैबिनेट के साथ ये पीसी कंप्लीट हो रहा है 9,999 रुपये का। और यदि आप कैबिनेट ये नहीं ले रहे हैं, कैबिनेट दूसरा ले रहे हैं, तब आपको ये पीसी 7,999 रुपये में कंप्लीट पड़ जाएगा। और मेमोरी स्टोरेज के लिए हम इसके अंदर कंसिस्टेंट की 256 GB की SATA SSD यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि बजट थोड़ा सा हम कम रखना चाह रहे हैं। आप चाहें तो M.NVMe भी यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, उसमें आपका 200 से 400 रुपये तक का फ़र्क पड़ेगा। और अच्छी परफॉर्मेंस यदि आप लेना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप M.2 NVMe SSD ही परचेज करें और वही इनबिल्ट करें, क्योंकि इस मदरबोर्ड के अंदर उसके लिए भी पोर्ट दिया हुआ है। तो ये SATA SSD आपको पड़ेगी 1300-1400 रुपये तक की, और यदि आप M.2 NVMe लेते हैं तो वो आपको लगभग 1800 से 1900 रुपये तक ही पड़ेगी। तो फटाफट से इसको बिल्ड कर देते हैं। मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करके रखूंगा, लेकिन एक एक पार्ट क्लियरली मैं असेंबल करना बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं अपना टेक्निकल चैनल कंप्यूटर गुरुजी। तो चलिए सीख लेते हैं।
साथियों ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में हमें कमेंट्स में बताएं, और आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, आपका बजट कितना है, आपका वर्क क्या है, किस पर्पज़ के लिए आप पीसी बिल्ड करना चाह रहे हैं, सारी चीज़ें हमें कमेंट्स में लिख के बताएं ताकि हम आपको सजेस्ट करा सकें कि आपके लिए कम प्राइस में और आपके अनुसार एक अच्छा पीसी आप कौन सा लें, कौन से पार्ट परचेज करें। तो हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में भी शेयर करें, हमें लाइक कर लें, और यदि नया हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर करें।